आंधी आई जोर शोर से, डाली टूटी है झकोर से। उड़ा घोंसला अंडे फूटे, किसको दुख की बात कहेगी। अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारी को, पर वो चींची कर आती है, घर में तो वो नहीं रहेगी। घर में पेड़ कहाँ से लाएं, कैसे घोंसला बनाएं, कैसे फूटे अंडे जोड़ें, किसको दुख की बात कहेगी। अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी, कहाँ रहेगी, कहाँ रहेगी।